सो हेलो गाइस, मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरा नाम है ऋत्वेद और आज हम अनबॉक्स करने वाले इस एंट ऑडियो W56 को। इसे मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा है। ये मुझे 499 रुपीज़ का मिला। हो सकता है कि जब आप ख़रीदें तब तक इसके प्राइस में चेंज हो चुका हो। मैं इसकी लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा ताकि आप कभी भी इसे वहाँ पर जाकर ख़रीद सकें। और तो और ओवरऑल ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स पर आगे की तरफ हमें बस ईयरफोन्स का फ़ोटो देखने को मिलता है। साइड में यहाँ पर हमें देखने को मिलता है नॉइस आइसोलेशन, एक्सप्लोसिव बेस हमें देखने को मिलता है, हाई-फाई स्टीरियो हमें देखने को मिलता है। साथ ही साथ हमें इसके साथ एक इनलाइन माइक भी मिल जाता है। फ्लैट केबल है जो कि इसे एंटी टैंगल बना देता है काफ़ी हद तक, और साथ ही साथ ये जो है लाइट वेट है। इसके एसेसरीज़ में हमें देखने को मिलता है एक स्मॉल, मीडियम और लार्ज का ईयर पीसेस, एक पेयर ऑफ हुक जिसे आप अपने कानों में एडजस्ट कर सकते हैं, और एक क्लिप जिससे कि आप अपने शर्ट पर इसके वायर को लगा सकते हैं। पीछे हमें कुछ खास देखने को मिलता नहीं है और आगे की तरफ बस इसका फ़ोटो है। तो चलिए देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या क्या है। सबसे पहले हमें यहाँ पर देखने को मिलता है जो एक मेटल का बॉक्स है जिस पे एंट ऑडियो का लोगो बनाया गया है। ये लोगो जो है 3D में है। मैं नहीं जानता कि आप इस वक्त देख पा रहे होंगे या नहीं, बट ये जो लोगो है ये 3D में है। इसकी पैकेजिंग पर साफ तरह से दिखाई दे रहा है कि ये काफ़ी खर्चा किया गया है। इसके पीछे की तरफ हमें लिखा हुआ मिलता है डिज़ाइंड इन यूके, यानी कि ये जो है यूके में डिज़ाइन किया गया है, इंडिया में नहीं। तो ओवरऑल इसकी जो पैकेजिंग है वो काफ़ी बढ़िया है। आइए देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है। सबसे पहले हमें मिलता है एक स्टिकर्स का कलेक्शन। जितने भी म्यूज़िक लवर्स हैं उनको ये स्टिकर्स जो है काफ़ी पसंद आएंगे, आई लव म्यूज़िक और एंट ऑडियो वगैरह वगैरह। साथ ही साथ हमें यहाँ पर इनके CEO की तरफ से जो है एक वेलकम लेटर मिलता है। इस वेलकम लेटर की खास बात यह है कि इसके पीछे लिखा गया है जिस किसी प्लेटफॉर्म से आप इन ईयरफोन्स को ख़रीद रहे हैं, अगर वहाँ पर जाकर आप इन ईयरफोन्स को रिव्यू करते हैं और उस रिव्यू का स्क्रीनशॉट लेके इनके किसी भी सोशल मीडिया हैंडल पर भेजते हैं तो आपको इनके एक्सक्लूसिव गिफ्ट्स पाने का मौका मिल सकता है। सो इसे रिव्यू ज़रूर कर देना, हो सकता है कि आप भी जीत जाओ। और साथ ही साथ हमें यहाँ पे मिलता है एक प्रोडक्शन क्विक स्टार्ट गाइड और यूज़र मैन्यूल। सो हमने तो इसे ज़िंदगी में नहीं पढ़ा। सो आइए आते हैं मेन प्रोडक्ट की तरफ, जो है ईयरफोन्स, जो कि काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहे हैं। इसे खोलते ही हमें सबसे पहले नज़र आते हैं सो ये जो ईयर कुशन्स में ये ईयरफोन्स लटकाए गए थे और पीछे इसकी वायर है। सो ये जो वायर है ये तो मुझे थिन लाइन वायर नज़र आ रही है, जिसके कारण इसे जो एक एंटी टैंगल बन जाते हैं ईयरफोन्स। और तो और ये इसकी बिल्ड क्वालिटी ओवरऑल मुझे अच्छी लग रही है। अभी तक मैंने इसे पूरा खोला नहीं है ठीक से। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। और देखते हैं हमें इस डब्बे में क्या क्या मिलता है। इसमें हमें मिलता है एक पेयर ऑफ ईयर हुक्स जिसे आप अपने कानों में ठीक तरीके से फिट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और तो और हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं कुछ ईयरपॉड्स और एक क्लिप जिससे कि आप इसे अपने शर्ट में लगा सकते हैं। चलिए अब मैं इसे यूज़ करता हूँ। अभी यूज़ करने के बाद मैं दोबारा आपके पास आता हूँ बताने कि ये जो ईयरफोन्स हैं ये मुझे कैसे लगे। तो दोस्तों अब मैं इन ईयरफोन्स को जो है यूज़ कर चुका हूँ। मैंने इन ईयरफोन से गेमिंग एंड ऑल की, और ओवरऑल मुझे जो इसकी बिल्ड क्वालिटी लगी वो तो मुझे काफ़ी सही लगी एज़ कम्पेयर टू अदर ईयरफोन्स इन दिस प्राइस रेंज। इसे जो है पीछे एक मेटालिक फिनिश दी गई है जो कि इसे और भी ज़्यादा प्रीमियम लुक दिया जाता है। और तो और यहाँ पर हमें देखने को मिलती है थिन लाइन केबल। थिन लाइन केबल इसे काफ़ी हद तक एंटी टैंगल बना देती है। और तो और हमें नीचे भी एक एल शेप्ड ऑडियो जैक मिलता है जो कि काफ़ी लंबा समय तक टिकता है एज़ कम्पेयर टू अदर ईयरफोन्स। ओवरऑल अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो वो काफ़ी बेहतर है, और साउंड क्वालिटी की बात की जाए तो वो भी काफ़ी बेहतर है। मैंने जो है बोट के पेज भी यूज़ किए हुए हैं, बट उनकी जो साउंड क्वालिटी है उनसे इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है। ये देखिए, आप जैसे कि पीछे देख सकते हैं यहाँ पर एंट का लोगो दिया गया है पीछे, और साथ ही साथ यहाँ पर जो है एक मेटालिक फिनिश है। मैं नहीं जानता कि आप इसकी आवाज़ सुन पा रहे होंगे या नहीं, बट साथ ही साथ यहाँ पर हमें एक इनलाइन बटन मिल जाता है जिससे कि हम म्यूज़िक स्टॉप, प्ले और साथ ही साथ गूगल असिस्टेंट को भी यूज़ कर सकते हैं। और ओवरऑल अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो मैं इसे 10 में से 9 रेट करूँगा। इसकी साउंड क्वालिटी को मैं 10 में से 10 रेट करूँगा और बेस को मैं 10 में से 9 रेट करूँगा। जो भी मेरे जैसे EDM लवर्स हैं उनके लिए ये जो है काफ़ी अच्छा ईयरफोन रहने वाला है, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल बीइंग एन ईयरफोन, यूजुअली ईयरफोन से हमें ज़्यादा बेस देखने नहीं मिलता। बीइंग एन ईयरफोन इसमें काफ़ी अच्छा बेस है। ये जो है काफ़ी सारे कलर वेरिएंट्स में अवेलेबल है, जैसे रेड, ब्लू, ग्रीन और ये मेरा प्रीमियम ब्लैक। वो रेड वाला जो है वो सब्सक्राइब बटन की तरह ही है, तो उसे भी दबा ही देना। तो ओवरऑल मैं बस चाहूँगा कि आप इस वीडियो को जो है लाइक कर दें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से शेयर करें। मेरे चैनल की पहली वीडियो तो इस पर प्यार दिखाना मत भूलना। थैंक यू।